हेलो एवरीवन, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तो आज के इस वीडियो में 20 सितंबर 2019 के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हम लोग कवर करेंगे। होपफुली आप सभी की स्टडी अच्छी चल रही होगी, कहीं पर आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। अगर कोई भी दिक्कत है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो अन अकेडमी के लर्नर ऐप पर, या फिर यहाँ पर भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट डिले। पहला क्वेश्चन है, रिसेंटली विच हाई कोर्ट सेड इंटरनेट एक्सेस इज अवर बेसिक राइट। ये कौन सा अभी हाई कोर्ट है जिसने अभी हाल ही में बोला है कि जो इंटरनेट है ये हमारा बेसिक राइट है, इंटरनेट एक्सेस करना। ये है केरला हाई कोर्ट। एक्चुअली केरला हाई कोर्ट में एक स्टूडेंट ने पिटीशन फाइल करी थी इस बेसिस पर कि हमें फोन यूज करने से मना क्यों किया जाता है स्टूडेंट्स को। फोन यूज करना हमारा राइट है, फोन यूज करना एक हमारी बेसिक नीड है। तो केरला हाई कोर्ट ने आर्टिकल 21 के तहत, आर्टिकल 21 जो कि एक हमारा फंडामेंटल राइट है, इसके तहत आर्टिकल 21 में एक प्रोविजन ये भी है जिसको बोलते हैं राइट टू प्राइवेसी। तो राइट टू प्राइवेसी के तहत केरला हाई कोर्ट का यह कहना है कि इंटरनेट एक्सेस हमारा बेसिक राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली हु हैज बीन अवॉर्डेड विद जर्मनीज मोस्ट प्रेस्टिजियस लिटरेरी अवार्ड। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं अभी हाल ही में ये कौन है जिनको जर्मनी लिटरेरी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो आपको बता दूं, इनका नाम है कमीला शमसी। क्या नाम है? कमीला शमसी। ये कौन से देश की हैं? ये पाकिस्तान की है। वैसे ये पाकिस्तानी ब्रिटिश है, इनके पास ब्रिटेन की नागरिकता भी है। तो ये एक ऑथर हैं और इनको अभी हाल ही में जर्मनी के मोस्ट प्रेस्टिजियस अवार्ड लिटरेरी अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली एमएलए अलका लांबा हैज रिजाइंड फ्रॉम विच पॉलिटिकल पार्टी। अभी हाल ही में मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली अलका लांबा ने रिजाइन कर दिया कौन सी पॉलिटिकल पार्टी से। तो ये आपकी एमएलए थी आम आदमी पार्टी की, इन्होंने अभी हाल ही में रिजाइन कर दिया। अब इसमें काफी द्वंद्व चल रहा है। इन्होंने पहले अनाउंस किया था कि इन्होंने रिटायरमेंट दे दिया है, रिजाइन कर दिया है पार्टी से, लेकिन उसके बाद पार्टी ने इन्हें क्रिटिसाइज किया और उसके बाद पार्टी ने जब इनका रेजिग्नेशन मांगा तब लोगों को पता लगा कि इन्होंने तो ऐसे ही बोल दिया था, इन्होंने तो सिंपली केवल अनाउंसमेंट किया था फॉर्मली। तो अब जाकर ये अपना रेजिग्नेशन लिखने वाली हैं आम आदमी पार्टी पे। तो फाइनली आम आदमी पार्टी इन्होंने क्विट कर दी। और आम आदमी पार्टी के लीडर हमारे कौन है? ये मेन लीडर हैं अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन रेज हो रहे हैं, तो आपको ध्यान रखना है। दिल्ली में इन्होंने 200 यूनिट तक फ्री ऑफ कॉस्ट इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर दी है। 29 अक्टूबर से महिलाओं के लिए बस सेवा फ्री हो रही है दिल्ली में। तीसरी चीज आपको ध्यान रखनी है, दिल्ली सरकार ने जो रेप विक्टिम्स हैं उनके लिए 10 लाख रुपए तक का फाइनेंशियल असिस्टेंस का अनाउंसमेंट कर दिया है। ओके, डोर स्टेप डिलीवरी ये भी दिल्ली सरकार ने लॉन्च करी है। इससे पहले इन्होंने स्वामीनाथन कमीशन रिपोर्ट लॉन्च करी है। तो ध्यान रखें, स्वामीनाथन कमीशन रिपोर्ट लॉन्च करने वाला पहला ऐसा स्टेट है भारत का दिल्ली। तो ये कई सारे क्वेश्चन दिल्ली सरकार से बन रहे हैं जो कि आपको ध्यान रखने होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली 28th एडिशन ऑफ फुकुओका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हैज बीन स्टार्टेड इन विच कंट्री। अभी हाल ही में 28वां संस्करण फुकुओका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का कौन से देश में स्टार्ट हुआ? ये स्टार्ट हुआ जापान में। और आपको बता दूं, इसमें भारत की एक मूवी है जिसे बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। तो ये इंडियन मूवी है जिसका नाम है शिवा रंजनी एंड टू अदर विमेन। क्या नाम है? शिवा रंजनी एंड टू अदर विमेन। ये एक तमिल फिल्म है, इसको बेस्ट अवार्ड यहाँ पर मिला है। तो भारत के लिए गर्व की बात है। और इसके फिल्म मेकर कौन है, इनका भी नाम आपको ध्यान रखना है। इनके फिल्म मेकर हैं वाशांश वासांस एस सादी। क्या लिखा मैंने? वासांस एस सादी। तो ये वासांस एस सादी की मूवी है शिवरंजनी एंड टू अदर वुमेन, जिसको बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है जापान के फुकुओका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में। और जापान में सरकार किसकी है? जापान में सरकार है शिंजो आबे की। चाइना में सरकार है शी जिनपिंग की। बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना। और भारत में आपको सरकार पता ही है, पीएम नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली ताओ बाओ मेकर फेस्टिवल 2019 हैज बीन स्टार्टेड इन विच कंट्री। अभी हाल ही में ताओ बाओ मेकर फेस्टिवल 2019 कौन से देश में स्टार्ट हुआ? ये स्टार्ट हुआ चाइना में। अब देखो ताओ बाओ का मतलब क्या है। ताओ बाओ इज द बिगेस्ट ऑनलाइन शॉपिंग मार्केट प्लेस इन चाइना, फाउंडेड इन
10th of May 2003 by the Alibaba Group। जी हाँ, बिल्कुल सही। ये जो अलीबाबा कंपनी है ऑब्वियसली उसी के थ्रू मनाया जाने वाला एक बेसिकली शॉपिंग मार्केट प्लेस फेस्टिवल आप बोल सकते हो। जस्ट लाइक द मीनिंग of its name, which means searching for teasers. Taobao is where you can find great quality items at extremely low price। कहने का मतलब ये एक इस तरीके का फेयर यहाँ पर लगता है, एक इस तरीके का मेला लगता है इसमें ताओबाओ मेकर फेस्टिवल में, कि इसमें आप दुनिया भर के जितने भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं वो आप बड़े कम रेट पर, सस्ते रेट पर आप खरीद सकते हो। तो ताओबाओ मेकर फेस्टिवल कहाँ पर लगा? ये लगा चाइना में। और कौन सी कंपनी ने इसको होस्ट किया? अलीबाबा इसको होस्ट करता है। और अगर आपसे पूछ देता है कि चाइना के कौन से शहर में ये लगा, तो आपको ये भी ध्यान रखना है चाइना का एक शहर है जिसको बोलते हैं होंगजोउ। होंगजोउ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become first Indian defense minister to get into the cockpit of the indigenously built light combat aircraft तेजस? भारत में ही निर्मित तेजस की उड़ान भरने वाले पहले डिफेंस मिनिस्टर भारत के कौन बने? ऑब्वियसली राजनाथ सिंह। तो राजनाथ सिंह ने अभी हाल ही में तेजस की उड़ान भरी और ये पहले ऐसे डिफेंस मिनिस्टर हैं जिन्होंने तेजस की उड़ान भरी है। तेजस करीब 1000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक गया था जब ये बैठे थे तेजस में। और तेजस को बनाया कौन सी कंपनी ने? तेजस को भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने बनाया हुआ है। क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो व्हाट इज द हेडक्वार्टर ऑफ बीईएल? भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड का हेडक्वार्टर क्या है? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूगल इज गोइंग टू सेट अप एन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च लैब इन विच सिटी ऑफ इंडिया? गूगल भारत में एक नई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च लैब इनॉग्रेट करने जा रहा है। भारत के कौन से शहर में गूगल इस लैब को बनाएगा? गूगल इसको बनाएगा बेंगलोर में, ठीक है। और आपको ध्यान रखना है, कुछ टाइम पहले मैंने करंट अफेयर में आपको ये भी बताया था कि गूगल ने दुनिया में अपनी पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लैब सेटअप करी थी। कौन से कंट्री में? घाना में। और घाना की कैपिटल अक्र। तो अब गूगल भारत में भी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसर्च लैब इनॉग्रेट करने जा रहा है भारत के बेंगलोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी हैव ऑब्जर्व्ड वर्ल्ड ओजोन डे ऑन विच डेट? अभी हाल ही में वर्ल्ड ओजोन डे हम लोगों ने मनाया किस दिन? तो वर्ल्ड ओजोन डे हम लोगों ने मनाया 16 सितंबर को। वर्ल्ड ओजोन डे ऑब्वियसली अवेयरनेस लोगों में फैलाने के लिए मनाया जाता है कि हम अपनी ओजोन लेयर का ध्यान रखें। ओजोन लेयर जितनी ही ज्यादा क्रैक होती जाएगी उतनी ही ज्यादा जितने भी तरीके की प्रॉब्लम्स है, ऑब्वियस सी बात है, जो ओजोन लेयर है वो हमें अल्ट्रावायलेट रेज से बचाता है सन की। तो सन की अगर अल्ट्रावायलेट रेज डायरेक्ट हम पर पड़ेंगी तो बहुत सारी स्किन डिसीज जिससे होती है और भी बहुत सारे ज्योग्राफिकल नेचर हम फुली इफेक्टेड होते हैं। ओके, सो ओजोन लेयर को मनाने का मतलब यही होता है कि इस दिन अवेयरनेस फैलाई जाती है कि किस तरीके से हम इस तरीके के किसी भी संसाधनों का यूज कम से कम करें जिससे हमारी ओजोन लेयर इफेक्टेड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी हैव ऑब्जर्व्ड वर्ल्ड बम्बू डे ऑन विच डेट? अभी हाल ही में हम लोगों ने वर्ल्ड बम्बू डे मनाया किस दिन? वर्ल्ड बम्बू डे मनाया जाता है 18 सितंबर को। अभी 2 दिन पहले वर्ल्ड बम्बू डे मनाया। और आपको पता है ये क्यों मनाया जाता है? ऑब्वियसली बम्बू इंडस्ट्री को ग्रो अप करने के लिए, लोगों में अवेयरनेस फैलाने के लिए कि वो बम्बू इंडस्ट्री को ग्रो अप करते रहे और भारत को इससे बहुत बड़ा फायदा होता है। आपको बता दूं, China is the largest bamboo industry, but after China, India is the second largest bamboo industry। तो पूरे वर्ल्ड में भारत सेकंड नंबर पे है सबसे बड़ी इंडस्ट्री बम्बू में। ओके, और कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था भारत की बम्बू इंडस्ट्री में कौन सा कंट्री इन्वेस्ट करने जा रहा है? जापान इन्वेस्ट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज द थीम ऑफ इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी 2019? 2019 का इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी हम लोगों ने मनाया, इसकी थीम क्या थी? तो पहले तो जान लो ये डे हम लोगों ने किस दिन मनाया। ये दिन हम लोगों ने मनाया 15 सितंबर को। अब इसकी थीम क्या थी? तो 2019 इंटरनेशनल डे ऑफ डेमोक्रेसी की थीम थी पार्टिसिपेशन। थर्ड वन इज द करेक्ट आंसर। तो होपफुली सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। फर्दर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। डेली अपना थोड़ा थोड़ा पोटेंशियल करके बढ़ाइए, मॉक टेस्ट देने शुरू करिए। अब ये टाइम आ चुका है कि आप मॉक टेस्ट देना स्टार्ट करो। वीकली 2 मॉक टेस्ट आपको देने ही देने हैं, ऐसी हैबिट डालिए। ओके, और अन अकेडमी पर अगर आप मेरी लाइव क्लासेस करना चाहते हैं, मेरा जीएस का कोर्स अभी मैंने कुछ ही टाइम पहले स्टार्ट किया है।
हार्डली 7 to 10 डेज हुए हैं। अगर आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं जीएस क्रैश कोर्स को, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप मेरा रेफरल कोड अगर यूज करेंगे 17777, तो आपको 10% का डिस्काउंट अनअकैडमी पर मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे, टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।